उस हादसे में तृणमूल कांग्रेस उसके वर्कर या लीडर्स का कोई पार्टिसिपेशन नहीं था ये एक स्पॉन्टेनियस क्राउड से ये आया क्योंकि बीजेपी के जो जनप्रतिनिधि है वो ईद का चांद है उनको सिर्फ इलेक्शन के टाइम पश्चिम बंगाल के लोग देखते हैं और उस दिन जब वहाँ के एम पी वहाँ पे गए श्री खगेन गुर्टू जी और एमएलएंसर जी गए वहाँ पे तो उन्होंने यही कहा कि ये बीजेपी वाले फोटो सेशन करने आए हैं और वहाँ के जनता को इससे प्रॉब्लम था क्योंकि वो सारे बहुत समस्या के भीतर से चल रहे हैं अब आ, इसका रिवेंज लेने के लिए अगर बीजेपी को लगता है कि त्रिपुरा में हमारे पार्टी ऑफिस को तोड़ के उसको डिमोलिश करके उनको बंगाल के, के चुनाव में कोई फायदा होगा या वो तृणमूल कांग्रेस के जो लीडरशिप है या कार्यकर्ता है उन सबको वो इंटिमिटेट कर पाएंगे तो ये बहुत गलत है और हम लोग आज जा रहे हैं यहाँ पर देखिए डेलीगेशन में हमारे साथ हमारी सीनियर पार्लियामेंट लोकसभा प्रतिमा मंडल जी हैं हमारे पार्टी के लीडर नेता है कुणाल जी हैं यहाँ पे छात्र युवा नेता सुदीप जी, जी और साथ में मैं जानी हूँ और हम जाने से पहले धमकी आनी शुरू हो गई है सोशल मीडिया में मैं आशा रखूंगी की त्रिपुरा की जो पुलिस प्रशासन है और जो त्रिपुरा की बीजेपी की सरकार है वो तो उसका कॉन्फिडेंस लेकिन मुख्यमंत्री कोई अत्याचार অভিষেকের পরপয় আক্রমণ একের পর এক নেতাকর্মী পার্টি অফিস ভাঙচুর এই ঘটনাগুলো ঘটেছে কিন্তু তারপরেও বিপ্লবদের বাংলায় ওনাদের কি একটা দায়িত্বে এসছেন রাজনৈতিকভাবে আমরা যা যা আমরা জানি কি রাজনৈতিক মোকাবিলা কিন্তু এটা গণতান্ত্রিক রাজ্য আমাদের উপর অভিষেকের উপর সায়নের উপর ওখানকার ত্রিপুরাবাসী আমাদের যে কর্মীরা তাদের উপর হামলার পরেও বিপ্লববাবুকে কিন্তু একটা ভালো পতাকাও এখনো দেখতে হয়নি কারণ এটা গণতান্ত্রিক রাজ্য কিন্তু সব কিছু সহ্যের একটা সীমা থাকবে এটা আমরা বলে যাচ্ছি